हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू क्रिएटिव आर्ट्स। मैं हूं नील। आज मैं ड्राइंग करूंगा एक बर्ड का, और इसके लिए यूज़ करूंगा माय फेवरेट स्केच पेन, और उसके साथ यूज़ करूंगा ब्लैक कलर का पेन और वाइटनर। बहुत इजी तरीके से मैंने ड्राइंग को किया है। प्लीज़ ड्राइंग को पूरा देखना। ये ड्राइंग अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक देना और सब्सक्राइब करना मेरा चैनल को। चलो शुरू करते हैं ड्राइंग।